आज मैं तुम्हें एक नहीं दो नहीं बल्कि 10 ऐसे साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूं जिसे पर्सनली मैं भी अपने वीडियो में यूज करता हूं और बहुत से बड़े बड़े क्रिएटर्स भी इसे अपने वीडियो में यूज करते हैं। हाँ, तुम भी अपने किसी भी वीडियो में इन साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हो बिना किसी कॉपीराइट प्रॉब्लम के। और ये वीडियो इस चैनल की मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है, तो इसी बात पर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एंजॉय करो।